हेलो दोस्तों, आज हम हिचकी के दौरान होने वाले सिर दर्द की बात करेंगे। यदि हिचकी चल रही हो और उसके साथ साथ सिर दर्द भी होता है तो वहाँ एथ्यूजा 30 पोटेंसी की दवा 5-6 दिन तक सुबह शाम देना चाहिए। लेकिन यदि सिर दर्द हिचकी आने के बाद अगर चालू हो जाता है तो वहाँ पर कोनियम 200 पोटेंसी की दवा लगभग 3 दिन सुबह शाम देना चाहिए। लेकिन हिचकी का एपिसोड खत्म होने के बाद यदि सिर दर्द हल्का हल्का बना रहे तो वहाँ पर भी कोनियम 200 पोटेंसी का उपयोग करना चाहिए। लेकिन यदि हिचकी के दौरान ही सिर दर्द बना रहे पर उसके साथ साथ अगर प्यास भी ज़्यादा लग रही हो तो ब्रायनिया 30 पोटेंसी की दवा दी जाती है। धन्यवाद।